1937 अमेरिका के अंदर एक कफ सिरप की वजह से 100 से ज़्यादा लोगों की जान चली गई और पूरे अमेरिका के अंदर दहशत फैल गई इस कफ सिरप की वजह से। इस कफ सिरप के अंदर मौजूद था डाई इथाइल ग्लाइकोल और इस कफ सिरप का नाम था एलिक्सर सल्फाएनिलामाइड। अब अमेरिकी सरकार ने सोचा, यार कुछ तो करना पड़ेगा, ऐसे तो लोगों की जान नहीं जानी चाहिए। उसके बाद 1938 में अमेरिका के अंदर फूड ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट लाया गया। इसके बाद मार्केट के अंदर कोई भी ड्रग मेडिसिन आने से पहले उसका टेस्ट कंपलसरी हो गया, जिससे लोगों की जान ना जाए। अब अमेरिका के अंदर आया है ये लॉ, तो इंडिया के अंदर भी आएगा। तो इंडिया के अंदर 1940 में ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट आया, लेकिन क्या फ़ायदा। अभी 2-3 महीने पहले भी आपने न्यूज़ सुनी होगी कि कफ सिरप की वजह से बच्चों की जान जा रही है, बहुत सारे बच्चों की जान गई। क्योंकि इंडिया के अंदर अभी भी लॉ बहुत स्ट्रिक्ट नहीं है। कंपनियां, सरकार, एजेंसीज़ को पैसे खिलाती हैं और अप्रूवल ले जाती हैं, जिसकी वजह से ऐसे हादसे होते हैं कफ सिरप जैसे। और ये देखो आज का कोहरा, पता है पेड़ के ऊपर से लग रहा है बारिश हो रही है। मेरे इधर उतना नहीं है। और ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए, हेल्थ टिप के लिए आप मुझे फॉलो करो।